हाय गाइस, बहुत दिनों के बाद एक नया वीडियो लेके आया हूँ। कुछ कारण से वीडियो बना नहीं पाया था। तो ये जो गाड़ी है बोलेरो और प्लस, तो इसका जो है विस्लिंग नॉइज़ जो है 60-70 स्पीड के बाद इसका जो विस्लिंग नॉइज़ स्टार्ट हो जाता है देना, और पिकअप भी पोर है। तो हम लोगों ने इसका खोला है टर्बो खोलने के बाद ये जो है EGT, इसको पूरा कम्प्लीटली इसको अच्छी तरह से इसको क्लीन करना है। पूरा टर्बो का हाउसिंग हम लोगों ने खोल दिया इसका। अब इसमें नया लगेगा आपका टर्बो कोर, जो है वो कोर की वजह से ही ऐसा होता है। और कभी कभी क्या होता है, ईजियर भी अगर आपका सही काम नहीं करेगा फिर भी ये होता है। तो ईजियर प्लस टर्बो ये दोनों ही आप चेक करवा लें तो बेटर है। तो ये देखिए, ये हम लोग आज खुद ही फिट कर रहे हैं जो टर्बो का टर्बाइन है इसका। तो ये देखिए, ये न्यू है, सेम कंपनी का ही है, टेल कंपनी का। तो इसको फिटिंग करने के बाद और इसका जो है एक्चुएटर, जो वैक्यूम जो खींचता है, तो उसको मेज़रमेंट वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो इसके लिए आप जो भी है, जो जैसे पहले जैसे आपका रहता है उसका जो स्टिक, जो जितना थ्रेड रहता है वो थ्रेड आप कोई स्टिक से आप जोड़ लीजिएगा। फिर दोबारा नया फिटिंग करने के बाद वो उसी जितना थ्रेड है आप उसी में उसको टाइट कर दीजिएगा। तो इतना आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए, हम लोगों ने बाकी सब फिट हो चुका है और अभी गाड़ी ट्रायल ले रहे फिट करने के बाद। ये देखिए, अभी जो है प्रॉब्लम शो अप नहीं कर रहा है और गाड़ी जो है पूरा भाग रही है स्पीड। सो गाइस, थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो, और ऐसे वीडियो देता रहूँगा। थैंक यू गाइस।